एक गाय और उसका बछड़ा हरे मैदान में घास चर रहे थे। तभी एक शिकारी चुपके से ये सब देख रहा था। वो गाय को गोली मार देता है, जिसके कारण गाय वहीं गिरकर मर जाती है। उसका बछड़ा बहुत दुखी हो गया और उसे जगाने की कोशिश करने लगा। तभी एक आदमी आता है। वो गाय के बछड़े को अपने साथ ले जाता है और अपने घर में उसे बहुत सारा चारा खिलाता है। कुछ दिनों बाद बछड़ा बड़ा हो जाता है और आदमी उसे बहुत प्यार करता है। ये क्या? आपने इस आदमी के लिए एक लाइक नहीं किया?